दोस्तों जो आज की वीडियो है, आज की वीडियो में यह है कि अगर कबूतरों को खांसी जुकाम अगर कबूतर सुस्त है तो उसका इलाज क्या है। मैं आपको एक ऐसा इलाज बताऊंगा, वो इलाज घर में फ्री में मिल सकता है। वो नुस्खा में से वो नुस्खा घर में ही रहता है। जैसे कि ये देखो, यह है लहसुन और काली मिर्चें, और इसको कैसे देते हैं आपको बताऊंगा। जैसा ही मेरा कबूतर है, इसको जुकाम हो रखा है, देखो मुंह देखो खोल रखा है, देखो। तो इसको कैसे दवाई देने, इसको कैसे देना है ये देख लो एक बार। दोस्तों लहसुन है, अरे रुक जा, फड़फड़ी नहीं हो रहा। ये काली मिर्च है दोस्तों, काली मिर्च के गले से नीचे उतार देना, क्योंकि कबूतर गले में उठा के रखता है यहीं पे। ये देखो यहाँ भटका रखा है, यहाँ पे ऐसे ही ताकि छोड़ देना है। ये कबूतर हमारा किया है, जो जो खांसी जिसको देखो, जुकाम है इसको। रुक जा, ये रे काली मिर्च। और एक कबूतरी है जिसको खास को जुकाम है। ये काली मिर्च है दोस्तों, देखो आप देख सकते हो ऐसे, इसका पोटा से उतार सकते हो। दोस्तों ये थी आज की वीडियो, और देखो ये रे दो ये रे, और इधर चला गया, देखो कैसे बैठ रखा है सुस्त। दोस्तों आप, आशा करता हूँ आपकी वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें।